This is Yadgar Chowk, the very place where those politicians' faces were tarred on the 13th of April this year. There's Sardar Shamim, the person who, our citizen who undertook this task. And today is the 27th of May, and today, perhaps for the first time in the history of Jammu and Kashmir, there is a concerted effort to protest against the brutal murder of Arif Shahid on the 13th of May outside his residence on Adiyala Road, Rawalpindi, Pakistan. And this is Korata's contribution to this concerted effort, which is also being replicated in Mirpur, Kotli. As far as Kotli is concerned, last night the administration there tried to, well, in fact, made a preemptive strike on various activists, arresting them, but they had to release them after an hour or so when a barrage of calls from our citizens abroad were made to various members of the administration. This activity has been replicated, as I mentioned, in Mirpur, Kotli, Hajira, Rawalakot, Muzaffarabad. In England, it will be taking place in Luton. In Belgium, apparently, the protest is taking place in Antwerp or Brussels. In Geneva, Switzerland. And perhaps it will be taking place in other parts of England too, apart from Luton, maybe Bradford, Birmingham. कश्मीर बनेगा कश्मीर बनेगा हम क्या चाहते आजादी हम क्या चाहते आजादी हम छीन के लेंगे आजादी हम छीन के लेंगे आजादी इस बार भी लेंगे आजादी उस बार भी लेंगे सो वी आर टेकिंग द पाथ फ्रॉम यादगार चौक टुवर्ड्स थाना चौक आरिफ शाहिद के कातिलों को फांसी दो अली मुर्तजा के कातिलों को फांसी दो फांसी दो अली मुर्तजा के कातिलों को फांसी दो फांसी दो आरिफ शाहिद के कातिलों को फांसी दो फांसी दो कश्मीरियों के कातिलों को फांसी दो फांसी दो शहीद के कातिलों को फांसी दो फांसी दो आजादी के कातिलों को फांसी दो फांसी दो आरिफ शाहिद के कश्मीरियों के कातिलों को फांसी दो फांसी दो खुशहाली के कातिलों को फांसी दो फांसी दो आरिफ शाहिद के खून से इंकलाब आएगा आरिफ शाहिद के खून से पूरे कश्मीर से इंकलाब आएगा पूरे मजदूर से इंकलाब आएगा
इंकलाब आएगा पूरे श्रीनगर से इंकलाब आएगा पूरे लिहुंडला से इंकलाब आएगा पूरे आरक्षाई से इंकलाब आएगा पूरे कश्मीर से इंकलाब आएगा पूरे मजदूर से इंकलाब आएगा के You make what you may out of the condition of these roads. इंसानियत के कातिलों को फांसी दो फांसी दो मुर्तजा के कातिलों को फांसी दो फांसी दो मुर्तजा के कातिलों को फांसी दो फांसी दो इंसानियत के कातिलों को फांसी दो फांसी दो इंसानियत के कातिलों को फांसी दो फांसी दो आजादी के कातिलों को फांसी दो फांसी दो भारत शायद के कातिलों को फांसी दो फांसी दो In other cities of AJK, there has been a shutdown. We know that in Kotli, everything is jammed. Public transport. In Rawalpindi too. Certainly in Kotli, Rawalpindi, and perhaps Mirpur, maybe even Muzaffarabad and Hajira, there would be some sort of a shutdown, freezing of business activity, at least for a few hours today. Tanajok, which is where Pakistan's agencies and local agencies are sitting, making notes. So their anticipation has failed somewhat. करती है जिसके पीछे रहती है ये जो
انقلاب آئے گا،
قاتلوں کو پھانسی دو پھانسی دو عرب شاہد کے قاتلوں کو پھانسی دو پھانسی دو عرب شاہد کے قاتلوں کو پھانسی دو پھانسی دو عرب شاہد کے خون سے انقلاب آئے گا عرب شاہد کے خون سے انقلاب آئے گا جیسا کہ آپ سب لوگوں کا یہ بات یہاں ہے کہ آج نہ صرف گریٹا بلکہ پوری دنیا میں عرب شاہد قتل کیس کے خلاف دنیا بھر میں مظاہرہ کیا جا رہا ہے. اسی سلسلہ کی کڑی میں گریٹا میں بھی ایک مظاہرہ کیا جا رہا ہے. حالات و واقعات کو دیکھتے ہوئے ہم نے ان تمام مظاہروں کو محدود رکھا ہوا ہے اور ان تمام مظاہروں کو ہم نے پورا امن رکھا ہوا ہے, لیکن حالات و واقعات جس طرف جا رہے ہیں, آزاد کشمیر کے اندر پاکستانی گورنمنٹ ایک نیا ڈرامہ کھیلنے جا رہی ہے. اس کی پوری کوشش ہے کہ یہاں اس کو بلوچستان بنایا جائے, لیکن حالات ایسا نہیں ہونے دیں گے. کشمیریوں نے ہمیشہ غیر ملکی تسلط کو کبھی برداشت نہیں کیا. جب بلوچستان میں انہوں نے یہ کام شروع کیا تو آج یہ دیکھ لیں کہ پورے پاکستان میں ان کا جو حشر ہے وہ دنیا دیکھ رہی ہے. آج پاکستان دہشت گردی کی اگر لپیٹ میں ہے تو اس کی صرف وجہ یہ ہے کہ ان کے اپنے حکمران ان کے غیر ملکی ایجنٹوں کی وجہ سے آج یہ صورتحال ہے کہ پورا پاکستان پوری آگ میں جھونک دیا انہوں نے. اس سے پہلے انہوں نے بنگلہ دیش کی شکل میں ایک کام کیا, آج ایک ملک انہوں نے علیحدہ کیا, اس کے بعد بلوچستان کو کیا. آج آزاد کشمیر کے اندر پری پرانی ایسے حالات پیدا کیے جا رہے ہیں. کشمیریوں, عرب شاہد کا جو قتل ہے وہ کشمیر کے اندر ایک ٹیسٹ کیس ہے. وہ دیکھ رہے ہیں کہ کشمیری اس کے اوپر کتنی آواز اٹھاتے ہیں, کشمیری کیا کرتے ہیں. لیکن جہاں تک تعلق جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کا ہے, جموں کشمیر لبریشن فرنٹ اس موقع پہ کبھی خاموش نہیں رہے گا. جموں کشمیر لبریشن فرنٹ نے
विद इन नो टाइम सबसे पहली तंजीम है जिन्होंने अपने मुसल्ला विंग को सबसे पहले एक्टिव किया। हमने ऐलान किया कि आजाद कश्मीर के अंदर अगर एक लाश गिरेगी तो हम पाकिस्तान को उसके सिले में 10 लाशें देंगे। हम देखेंगे कि आजाद कश्मीर के अंदर जो कत्ल किया कत्ल गारंटी इन्होंने ये दास्तान रकम करने जा रहे हैं उसका हम भरपूर तरीके से मुजाहरा करेंगे। रात ऐसे हो चुके हैं कि कश्मीर के अंदर सिर्फ मुजाहरों की हद तक बातों की हद तक निजाम नहीं चलेगा। हमें हालात और वाकियात के तनाजर में देखते हुए गोली का जवाब इंशाअल्लाह ताला गोली से देखें। हम देखेंगे पाकिस्तान ऐसा खेल कैसे खेलता है। ये कोई कश्मीर किसी के बाप जाता की जगीर नहीं है। 47 के अंदर इंडिया पाकिस्तान पार्टीशन में आए। कश्मीर 450 साल से अबाव उसकी अपनी तारीख है। कश्मीरियों का एक अपना पस मंजर है। कश्मीर की अपनी तारीख है। इंडिया और पाकिस्तान एक वक्त था जब हम इंडिया के खिलाफ नारे लगाया करते थे कि गासिब इंडिया है, लेकिन हालात वाकियात ने साबित किया कि सबसे बड़ा कातिल सबसे बड़ा गासिब पाकिस्तान है। और हम ये ऐलान करते हैं कि आईएसआई के खिलाफ बकायदा मसला जदोजहद शुरू की जाएगी। हम नहीं देखेंगे, हमें अगर गोली लगती है तो गोली का जवाब गोली से देंगे। देखते हैं कि पाकिस्तान क्या करता है। हम ये ऐलान करते हैं कि पाकिस्तान को जितना हो सकता है वो अपना जोर लगाए कश्मीर के अंदर, लेकिन गोली का जवाब गोली से दिया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया। ये थे वही साहब। इसके बाद में हमारे मुहक्क और साफी तनवीर अहमद साहब जो कि एक्टिविस्ट भी हैं उनको मैं दावत देता हूँ कि वो यहाँ आए और अपने क्या हालात का इजहार करें। अच्छा भैया दोस्तों, ये जो हालात हमारे ऊपर गुजर रहे हैं, आरिफ शाहिद का कत्ल तो एक मसला है जो हमारे सामने है कि एक आदमी जो इस रियासत की वहादत, इस रियासत की बहाली और इस रियासत की खुद मुख्तारी के लिए जिसने अपनी सारी ज़िंदगी लगाई, जिसके पास इतना कुछ मवाद था, जिसके पास इतना कुछ तजुर्बा था, जो अपने इस कत्ल ना होता तो उसी के कुछ दिन बाद वो बाहर यूरोप में और अमेरिका में और दीगर बैरूनी मुल्कों में जाकर वो कश्मीर का मुद्दा बयान करने वाला था, उसी आदमी को इन लोगों ने किस तरीके से जालिमाना तौर पर कत्ल किया। तो ये जो जारहाना अजाइम है ये इंडिया के भी है, पाकिस्तान के भी है। ये हमारी आवाम को समझना चाहिए। अगर हम ये नहीं समझते कि इंडिया और पाकिस्तान के हमारे ऊपर जारहाना अजाइम है तो फिर हम किसी बहुत ही बेवकूफ़ी, बहुत ही जो है वो सादगी के अंदर हम जिंदगियां गुजार रहे हैं। ये जो बिजली की लोड शेडिंग है, ये जो बेरोजगारी है, ये जो महंगाई है, ये जो गंदगी है, ये जो टूटी फूटी सड़कें हैं, ये जो सारे मामलात हैं, ये इख्तियारात हमारे पास होंगे तो हम इसके ऊपर कुछ काम करेंगे। अब इख्तियारात जो है ना वो पाकिस्तान ने अपनी तरफ से कुछ बदमाश चुने हुए हैं जिनकी तस्वीरें हम देखते हैं पोस्टरों पर, ठीक है। उन बदमाशों की जो है वो कंट्रोल होता है थानों के ऊपर, उन बदमाशों का जो है वो कंट्रोल होता है वोटर्स के ऊपर जिनको वो खरीद कर जो है ना वो उनकी वोट लेते हैं। ये मुझे बताएं कि कौन सी जमहूरियत है जहाँ पे जमहूरियत का कोई इंतसाब आवाम नहीं कर सकती। ये कौन सी जमहूरियत है? सिर्फ वोट डालना जमहूरियत नहीं होती, और वो भी जो वोट डाले जाते हैं वो सौदे के तौर पर किए जाते हैं। तो मेरी आप लोगों से यही दरख्वास्त है कि आप लोग जागें और सोचें कि हम अपने इख्तियार कैसे ले सकते हैं ताकि हम जो है तरक्की के राह पर चल सकें। बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया। ये तनवीर साहब ये बोल रहे थे कि जमहूरियत वो होती है जिसमें लोगों को उनके वसाइल जो है उनके कंट्रोल में हों और वहाँ के जो टैक्स होते हैं वो भी लोगों के कंट्रोल में हों। लेकिन यहाँ गुज़श्ता 66 साल से एक मजाक किया जा रहा है कश्मीरी आवाम को गुर्बत के अंदर में धकेल कर। तो इसके बाद मैं दावत देता हूँ अज़र साहब से कि वो यहाँ आए और ज़ाहिर ख्याल करें। जुल्म तो फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, खून तो फिर खून है, गिरता है तो जम जाता है। मैं सबसे पहले आरफ शाहिद के कत्ल की भरपूर मजम्मत करते हुए ये ऐलान करता हूँ कि जब तक एक भी गैरतमंद कश्मीरी जिंदा है वो आरफ शाहिद के कातलों को कभी माफ नहीं करेगा। और दूसरा पैगाम बातल के उन पैरा दारू के नाम है जिन्होंने जुल्म बर्बरियत और इंसानियत से ज़ालिम कश्मीर में डाल रखे हैं। बातल के रखवालो सुनो कि जिस माशरे में जमीन नीलाम हो जाए, शिरफा बदनाम हो जाए, हकूक
एहसान बन जाए, इंसान हैवान बन जाए, लटेरे पैरादार और डाकू सरदार बन जाए, अगलिया हुक्मरानों के घर की लोनी का किरदार अदा करे, इंसानियत जो है उसका कर्ची कर्ची कर दिया जाए, लोगों को उनके जायज हकूक ना मिले, आजादी के मतवालों को आजादी की मंजिल से दूर रखने के लिए तरह तरह के औचित कंडे इस्तेमाल किए जाए, तो ऐसे ज्यादा देर तक कायम नहीं रहते बल्कि टूट फूट का अमल शुरू हो जाता है। ऐसे हालात में सरफिरे बागी जन्म लेते हैं जिनकी आंखों के सामने अंधेरा ही अंधेरा होता है और इंतकाम की बेरहम आग उन्हें खुदकश हमलों पर मजबूर कर देती है। तो ऐसे हालात में आपने यह तजर्बा किए, अफगानिस्तान में देखा, सरहद में देखा, बलोचिस्तान में देखा, कराची में देखा और गरज पूरे पाकिस्तान में आपने देखा कि जब मुस्लिम लोगों पे जुल्म के पहाड़ तोड़ेंगे तो वो लोग खुदकश हमलों पर मजबूर होंगे। अदारा कश्मीरियों को ऐसी दावत ना दें कि वो दुश्मन से लड़ने की बजाय अपने नाम नहाद भाई के खिलाफ खुदकश हमले करने पे मजबूर हो जाएं। तो मैं इन्हीं अल्फाज के साथ इजाजत चाहूंगा कि कश्मीरियों जागो, कि कुछ जा पसंद गैर को तेरे मुकद्दर का खुदा कहते हैं, उठो और उन लोगों से तख्त ताज छीन लो, अपना हक छीन लो और अपनी आजादी की मंजिल को हासिल करने के लिए सरदार की बाजी लगा दें। वस्सलाम। परेशान देखेंगे ये दावा है हमारा जंजीरों, हम जश्न बहारों देखेंगे, कुछ डर नहीं जो हरू की तरह मुझको भी शब्दे गम खा जाए, कुछ लोग तो ऐसे होंगे जो सुबह दर्शन देखेंगे। जैसा कि आज जम्मू कश्मीर भर में जम्मू श्रीनगर और पूरी दुनिया के जितने ममालिक हैं जहाँ जहाँ कश्मीरी आबाद हैं वहाँ आरफ शाहिद की गिरफ्तारी के खिलाफ, इस कत्ल के खिलाफ इत्तेजाज किया जा रहा है। रात को कुछ कोठरी से हमारे दोस्तों को गिरफ्तार किया गया और असर ये है कि यहाँ पे हमें पूरा अमन इत्तेजाज भी नहीं करने दिया जा रहा। आरफ शायद अमन का दाई था, आज दिन तक उसने बंदूक की बात नहीं की, लेकिन आज हम ये बताना चाहते हैं कि हमें मजबूर मत किया जाए कि हम इस पे ऐसे जम्मू यहाँ के जो गासिब बैठे हुए हैं, जो गासिब अफवाज हैं, जो डॉक्टर देते हैं उनके खिलाफ यहाँ मजबूर हो जाए, यह हमको सख्त से सख्त कदम उठाने का। इसके बाद मैं गुलाम महमूद जराब जो जे के एल एफ के गुजारिश है कि वो हालात का इजाद करें। मेरे गुलाम देश के गुलाम लोगों, आपको थोड़ी देर के लिए जमानत बर्दाश्त करनी पड़ेगी। हम पिछले 22 साल से भारत के जुल्मों से तो बर्दाश्त करते आ रहे हैं, आपको 10 मिनट अपने इस जुल्म के लिए, अपने इस शहीद भाई के लिए देना होंगे। प्लीज़ अपने मोटरसाइकिल बंद कर दें, कोई मसला नहीं होगा, 5 मिनट के बाद प्रोग्राम खत्म हो जाएगा। आज का ये हमारा इत्तेजाजी प्रोग्राम है, ये मुमताज़ कौम परस्त रहनुमा अरुण शाहिद को रावलपिंडी में जो बेदर्दी से कत्ल किया गया है उसके खिलाफ आज आज़ाद कश्मीर बार में यूं एहतजाज मनाया जा रहा है। ग्रंटा के मकाम पर हमने मुख्तसर सी कॉल पे यह प्रोग्राम किया है। हमारी हुकूमत पाकिस्तान जो आने वाली उसे भरपूर मुतालबा है कि आरफ शाहिद के कातलों को बेनकाब किया जाए और उनको फांसी की सजा दी जाए। आज एक आरफ शाहिद को रावलपिंडी में कत्ल किया गया, कल किसी और कत्ल किया जाएगा। ये लाशों के तोहफे देने हुकूमत पाकिस्तान उसकी एजेंसियाँ बंद कर दें। ये एजेंसियों का खेल बलोचिस्तान में खेला जाए तो बेहतर, सिंध में खेला जाए तो बेहतर, क्योंकि वो आपका सूबा है, लेकिन ये एजेंसियों का खेल कश्मीरी लोगों से खेलना बंद किया जाए। उधर रा हमारे लोगों को कत्ल कर रही है, इधर पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियां हमारे लोगों को सामने उठाने दे रही है। देखें जो गैरतमंद कश्मीरी हैं वो अपने सर तो कटवा सकते हैं, उनके आगे सर नहीं झुकाएंगे, जो सर झुकाते हैं वो उनके गुलाम होते हैं। हम किसी की गुलामी को नहीं मानते, हमने इक्तदार में नहीं जाना, हमने कुर्सी नहीं लेनी, हमने वजारत नहीं लेनी। जो लोग वजारतें और कुर्सियों के परस्त हैं वो आपके गुलाम हो सकते हैं। हम कश्मीरी को गैरतमंद कौम है, हमने अगर भारत की 7.5 लाख फौज को पिछले 22 साल से कश्मीर के अंदर मफलूज किया हुआ है तो हम नहीं चाहते कि वो जो बंदूक उधर है ये इधर भी हमें उठानी पड़ जाए। हमने ये कहा है, हमारा ये मुतालबा है कि ये जो घिनौना खेल
कश्मीरी कौम प्रस्तों के साथ खेले जा रहे हैं, इनको बंद किया जाए, वरना आजाद कश्मीरी जो एक खत्ता है इसके अंदर भी वो हालात पैदा हो जाएंगे। आपको बलोचिस्तान नहीं संभाला जा रहा, आपको सिंध नहीं संभाला जा रहा, आपके अपना मुल्क दहशत गर्दी का शिकार है, जहां लोग बिजली को तरस रहे हैं, जहां लोग गैस को तरस है, भूख और महंगाई सर उठा रखी है, गरीब को जीने के लिए रोटी नहीं मिल रही, लेकिन आप उन लोगों की तरफ तवज्जो दें। इंशाल्लाह हमारा कश्मीर एक खुद मुख्तार और खुशहाल कश्मीर है, कश्मीर के अंदर वसाइल की कोई कमी नहीं है। मंगला मेरे दोस्तों, मंगला डैम की बिजली हमारी है, 1200 मेगावाट बिजली मंगला डैम पैदा करता है, और पूरे आजाद कश्मीर के अंदर सिर्फ 300 मेगावाट की जरूरत है। आप देख रहे हैं आपके साथ जुल्म सितम हो रहा है कि आपको 300 मेगावाट बिजली नहीं दी जा रही, सारा दिन आप गर्मी रहते हैं, लेकिन आप खामोश हैं, तमाशाई हैं, ये बुजदिली है, इसके खिलाफ उठना पड़ेगा। 29 मई को जिला कोटली के अंदर महकमा बिजली के खिलाफ भरपूर एहतजाज किया जा रहा है, मुझे उम्मीद है कि आप लोग उसका भरपूर साथ देंगे। आप ये देख रहे हैं वसाइल हमारे, दरिया हमारे, सब कुछ हमारा, लेकिन हमें बिल्कुल कुछ नहीं दिया जा रहा है, और ऊपर से हमारे उन लोगों को जो आजादी की बात करते हैं, खुद मुख्तार की बात करते हैं, उनको रावलपिंडी के अंदर कतल करवाया जाता है अपनी खुफिया एजेंसियों के जरिए, और अभी तक उसका ये नहीं पता चल सका कि किसने कत्ल किया, कौन कातिल है। कातिल वही है जो नहीं चाहते कि कश्मीर के अंदर कोई खुद मुख्तार कश्मीर के लोग उठे, लेकिन आने वाला वक्त कश्मीरियों का अपना वक्त है। हमें इकतदार की लालच नहीं है, हमें वजारत की लालच नहीं है, हमें लालच है तो आपने 84,473 तलबा वीर की आजादी उसको मुख्तारी की है। हमारा गिलगित बल्तिस्तान जो कश्मीर का एक आईने हिस्सा है, जिसको आजाद कश्मीर के कुछ नाकबंदेश सियासतदानों ने पाकिस्तान को गिरी दे दिया था, उसको सुबह बनाने की कोशिश की जा रही है। हम उसके लिए भरपूर मजम्मत करेंगे, मजम्मत करेंगे। कश्मीर का कोई हिस्सा किसी के बाप की जात नहीं है, कश्मीर सिर्फ कश्मीरियों का आता है, और इसका हक भी कश्मीरियों का है। आपके अंदर लफराबाद के अंदर आजादी दे रहे हैं, आपको बिजली चाहिए तो डर कर लेनी पड़ेगी, लेनी पड़ेगी, इन लोगों को चूते मार के बिजली लेनी पड़ेगी। ये बांडा जो बैठा सवेरा थी, ये इसके बाप की जागीर नहीं है, ये जो जितने भी ग्रिड स्टेशन है हुकूमत आजाद कश्मीर 11 का मुतारा करते हुए अपने कंट्रोल में करे, और इन बांडा वालों को यहाँ से किक आउट करे, जो यहाँ से सबसे ज्यादा रेवेन्यू आजाद कश्मीर के लोग देते हैं, बिलखसूस के। लेकिन आज असर देखें आपका, 6-6 साढ़े 8-8 घंटे बिजली बंद, बेरोजगारी बढ़ गई है, लोगों के मसाइल बढ़ गए हैं, कोई तवज्जो नहीं है। हुकूमत आने वाली हुकूमत से हमारा मुतालबा है कि आजाद कश्मीर के अंदर ये जो लोड शेडिंग है इसको खत्म किया जाए, हमारी 300 मेगावाट बिजली हमें दी जाए, 900 मेगावाट आप जिस पर मर्जी ले जाए। एक बार फिर मैं आरफ शाह के इस बेमाना कत्ल की भरपूर मजम्मत करते हुए हुकूमत पाकिस्तान जो आने वाली हुकूमत है उससे मुतालबा है कि इस कत्ल को बेनकाब किया जाए और कातिलों को सरेआम फांसी दी जाए। अगर आज के बाद आजाद कश्मीर के किसी भी नौजवान को पाकिस्तान के अंदर कत्ल किया गया तो फिर याद रखो कि ईंट का जवाब पत्थर होता है, गोली का जवाब गोली होता है, लाश का भी जवाब लाश ही होता है, उसके जिम्मेदार हम नहीं होंगे, आपकी एजेंसी होगी। ये आप देख सकते हैं जो पानी एक बुनियादी जरूरत है यहाँ की, ये आए दिन तक ये चोर और डाकू निजाम कुरेटा के अवाम को पीने के लिए साफ पानी नहीं दे सका है। इनकी वाटर सप्लाई जो हमारा कुदरती पानी निकलता है जब लोगों के घरों तक पहुंचता है तो वो एक आलूदा बना होता है, तो हम ये चाहते हैं कि यहाँ ये भी निज़ाम हमें तब्दील करना पड़ेगा, और यहाँ कुरेटा से शुरू करना पड़ेगा, आवाम को ये शोर देना पड़ेगा कि वो जो पानी पी रहे हैं वो बीमारियों में मुबतला कर रहे हैं। तो इसके बाद मैं डॉक्टर गिरार साहब से गुजारिश करूँगा कि वो आए और हालात का इजहार करें। आज 27 मई को हम यहाँ इसलिए जमा हुए कि हमारे एक कश्मीरी लीडर को
पाकिस्तान की सरजमीन पे कत्ल किया गया। 14 मई 13 मई रात 10:30 बजे आरफ शाहिद अपने घर में जा रहा था तो वहाँ वो अपने घर के दरवाजे के बाहर ही अभी गाड़ी में था, उधर के अंदर जाने वाला था तो उसको कत्ल किया गया। आप उसके कत्ल होने की जो वजह है वो ये थी कि वो आरफ शाहिद पूरे कश्मीर के इस तरफ और उस तरफ लोगों को जाके मुनज़्ज़म कर रहा था, कश्मीरियों को जगा रहा था, कश्मीरियों को ये बता रहा था कि इंडिया और पाकिस्तान और चाइना ने हम कश्मीरियों पे कब्जा किया हुआ है। इससे पीछे यही कहा जा रहा था कि ये इंडिया जुल्म कर रहा है, इंडिया कश्मीरियों को मार रहा है, लेकिन आज प्रैक्टिकली पूरी दुनिया ने देख लिया कि जो कुछ इंडिया कर रहा है वही पाकिस्तान भी कर रहा है। कभी अली मुर्तजा को कत्ल किया जाता है, कभी आरफ शाहिद को कत्ल किया जाता है और ये बताया नहीं जाता कि उन लोगों को कत्ल क्यों किया जाता है। आरफ शाहिद 3 माह के लिए बैरून मुल्क दौरे पे जा रहा था तो इन लोगों को पता था कि इसे पूरी दुनिया में जाके दुनिया को जगाना है, कश्मीरियों को जगाना है और अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने इस आवाज को दबाया। कुछ नहीं ज्यादा ये आवाज भड़क उठी और आज लंदन से मैंने सुना है कि वहां से काफले आ रहे हैं जो कि इस मनहूस लकीर को क्रॉस करेंगे और ये कश्मीरी तैयार रहे इंशाल्लाह ये बॉर्डर लाइन, ये इंडिया पाकिस्तान की अचानकारी गोली और गन से खत्म नहीं होगी और ये कश्मीरी आजाद होंगे और यहाँ जो नाम निहाद पाकिस्तान के पालतू इंडिया के पालतू यहाँ लोगों को बता रहे हैं कि हमारे पास मदरियात नहीं है, हमारे पास मिसाइल नहीं है, वो अकल के अंधो पूरी दुनिया को कश्मीर के मिसाइल नजर आ रहे हैं। सिर्फ एक नीलम पहाड़ जो है 2000 साल के लिए कश्मीरियों के लिए बहुत है, बाकी पानी और मदनियात को छोड़े, लेकिन ये जलील ये हमें सिर्फ दबाना चाहते हैं और इकतदार की खातर जाके पाकिस्तान के आगे सर जोड़ते हैं, वहाँ गिदड़ बन जाते हैं और हार से इधर आके शेर बन जाते हैं, कोई कुछ बन जाता है। अब कौम को समझना होगा और अपना हक लेना होगा। ये क्या आज 2013 में पूरी दुनिया के ऊपर लोग अच्छी जिंदगी गुजार रहे हैं, यहाँ सेहत नहीं है। आज आपने जाके इन हुक्मरानों से पूछना है कि आपको कश्मीर के वसाइल क्यों नहीं नजर आते, आपको कश्मीर की मदनियात क्यों नहीं नजर आती, आपको कश्मीर याद क्यों नहीं पढ़ाया जाता। इसीलिए कि आप लोग इनके कौम थले रहे लेकिन आज कौम जाग रही है, इंशाल्लाह ये कौम सवाल करेगी कि कश्मीर खुद मुख्तार होगा और उस खुद मुख्तारी में इंडिया की भी बेहतरी है और पाकिस्तान की भी बेहतरी है। उससे बगैर आप यकीन करें कि कोई बेहतरी नहीं आएगी खुद मुख्तारी के सिवा और हम खुद मुख्तारी लेके रहेंगे। अगर ये इन्होंने कत्ल करना है तो करते रहें, हम अपनी जाना देंगे और अपने बच्चों का जो मुस्तकबिल है वो बेहतर करेंगे और इंशाल्लाह आरफ शाहिद का खून रंग लाएगा, कश्मीरी कौम खुद मुख्तार होगी। इसी पे मैं इत्तेफाक करता हूँ। यक्रम सितंबर को दुनिया भर के इंसानी हकूक की तंजीमें और जो सफ़र आज़ादी है ये बेडफोर्ड से शुरू होगा। हमारे कुछ दोस्तों ने पैगाम दिया है यहाँ पे
और वो यहाँ वहाँ से बस के जरिए यहाँ कुरेटा पहुँचेंगे गाड़ियों के काफलों के जरिए। और ये जो यहाँ सीज फायर लाइन है खूनी लकीर है इसे क्रॉस करके उस साइड पर जाएंगे दूसरी तरफ। तो ये कुछ दोस्तों की तरफ से यहाँ ऐलान था, ये मैं आप तक पहुँचाना चाहता था कि आप लोग उनको कह रहे हैं कि आप लोग इसके लिए तैयार रहें। वो दिन दूर नहीं है जब पूरी दुनिया के कश्मीरी जो है इन्हीं रास्तों से गुजरते हुए इस खूनी लकीर को तोड़ के उस साइड पर दाखिल होंगे। और वो ये कह रहे हैं कि वो ऐलान है जो आज़ादी है वो भी कुरेटा से किया जाएगा आज़ादी का ऐलान। तो मैं ये हमारे जो मुलाजमीन हैं जो पुलिस के जो हमारे अपने भाई हैं हम इनका शुक्रिया अदा करते हैं कि ये हमारे साथ रहे, इन्होंने अपनी जो है वो ड्यूटी सर अंजाम दी। तो इनका बहुत बहुत शुक्रिया जो हमारे अपनी रियासत जम्मू कश्मीर के सरकारी मुलाजमीन जो हमारे साथ रहे हम इनका शुक्रिया अदा करते हैं। और हम ये समझते हैं कि हम इनके हकूक की भी बात कर रहे हैं। तो हम सारे आप अवाम का भी शुक्रिया अदा करते हैं जिन लोगों को यहाँ मोटरसाइकिल खड़े करने पर हमारी वजह से, मैं उनको बता देना चाहता हूँ कि ये उनका भी मसला है, ये कोई हमारा जाती मसला नहीं है, हम एक अवामी और कौमी मसला लेकर जा रहे हैं। और इसके साथ मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। और चीफ जस्टिस पाकिस्तान से हमारा इत्माद तो नहीं है लेकिन फिर भी हम ये आज बताना चाहते हैं कि वो आरिफ शाहिद के कातिलों को जो है वो गिरफ्तारी के अहकामात जारी करें। तो इसके साथ मैं जाना चाहता हूँ। नेक्स्ट अगला लाए अमल जो है वो आरिफ शहीद पीस जो कमेटी है जस्टिस फॉर पीस और जो आरिफ शहीद मेमोरियल एक्शन कमेटी बनी हुई है कुछ वो जो आइंदा लाए अमल का ऐलान करेगी उसके मुताबिक हम आगे चलेंगे। ठीक है, शुक्रिया, आप लोगों का शुक्रिया।